जापान में खराटों की वजह से अपने चचा को जहर देने की कोशिश करने वाले 9 उम्र भतीजे को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। गैर मुल्की खबर एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक जापान में एक गैर मामूली वाकया पेश आया जिसमें 18 साल लड़के ने अपने चचा को शदीद खराटे लेने की वजह से जहर दे दिया, लेकिन खुशकिस्मती से चचा की जान बच गई। जापानी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक लड़के ने 52 साल चचा को सूप में जहर मिला के पिलाया, जिसके बायस मुतासिर शख्स की हालत गैर हो गई। फौरी इलाज की बदौलत चचा की जिंदगी अब खतरे से बाहर है। ताहम नौजवान को गिरफ्तार कर लिया गया और इसके खिलाफ कत्ल की कोशिश के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस को दिए गए इब्तदाई बयान में लड़के ने अपने जुर्म कबूल किया और बताया कि इसे चचा के खराटे सख्त नागवार गुजरते हैं। यही वजह थी कि उसने ये कदम उठाने का फैसला किया।